ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନିର୍ମଳ କ୍ରିଏସନକୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ହେଉଛି କ୍ଲାସ ନମ୍ବର 2 ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ, କାରଣ ପୂର୍ବରୁ କ୍ଲାସ 1 ରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଏତେ ସାରା ରେସ୍ପନ୍ସ ଦେଖିକି ମୁଁ କ୍ଲାସ 2 କଲି। ତ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଥିଲି ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କର ଭଲ ରେସ୍ପନ୍ସ ଆସିବ ତାହେଲେ ମୁଁ କ୍ଲାସକୁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିବି। ତ ତୁମମାନଙ୍କର ଭଲ ରେସ୍ପନ୍ସ ଆସିଲା, କିନ୍ତୁ ଆମେମାନେ ଚାହୁଁଛୁ ଆଉ ଟିକେ ଭଲ ହେବା ଦରକାର, ଆହୁରି ବହୁତ ଲୋକ ଜାଣିବା ଦରକାର। ତେଣୁ କରିକି ତୁମେ ତୁମର ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ଆହୁରି ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କର, କାରଣ ପ୍ରତିଟି କ୍ଲାସ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। କ'ଣ ପାଇଁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କହୁଛି ତୁମମାନଙ୍କୁ ଦେଖ, ଯେତେବେଳେ ମୁଁ କ୍ଲାସର କଥା କହିବି, ମୁଁ କାଲି ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମ୍ୟାଥର କ୍ଲାସ କରିଥିଲି ଯେଉଁଟାକି କ୍ଲାସ 1 ରେ, ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କୁ କାଲି ମ୍ୟାଥର କଥା କହିଥିଲି, ମ୍ୟାଥ କଥା କହିଥିଲି। ତ ମ୍ୟାଥରେ କାଲି ମୁଁ ତୁମକୁ 2 ମେଥଡ କହିଥିଲି, ଯୋଉ 2 ମେଥଡ କହିଥିଲି ତୁମମାନେ ତ ଜାଣିଛ, ତୁମମାନଙ୍କର 1 ନମ୍ବର, 2 ନମ୍ବର, 3 ନମ୍ବର, ଏଇଭଳି ଭାବରେ 3 କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବ। ତ 1 ନମ୍ବର ଏ ରେ ଆସିବ, 1 ନମ୍ବର ବି ରେ ଆସିବ, 2 ନମ୍ବର ଏ, 2 ନମ୍ବର ବି ଏବଂ 3 ନମ୍ବର ଏ, 3 ନମ୍ବର ବି। ତ 1 ନମ୍ବର ଏ ଆଉ ବି କୁ ଆମେ କଭର କରିସାରିଲେ, ବୁଝିପାରୁଛ, ତା ମାନେ ତୁମ ହାତରେ ବର୍ତ୍ତମାନ 10 ମାର୍କ ଅଛି। କାଲିର 2 ଭିଡିଓ ମୁଁ କରିଥିଲି, ପ୍ଲସ ଆଜି ମୁଁ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ କରିବି, ତ ସେଇଥିରେ ତୁମକୁ ଆପ୍ରକ୍ସିମେଟଲି 10 + 5 = 15 ମାର୍କ। ମାନେ ଏଇ 2 କ୍ଲାସ ଯୋଉ ପିଲା ଦେଖି ଦେଇଛି ସିଏ ପରୀକ୍ଷାରେ 15 ମାର୍କ ଆରାମସେ ରଖିଲା। 15 ମାର୍କ ମାନେ ସବଜେକ୍ଟିଭରୁ 15 - 30 ତ 15 - 30 ମାର୍କରୁ ସେ କମ୍ପଲସରୀ 15 ମାର୍କ ରଖିବ। ତ ମୁଁ ଜାଣିଛ ମୋ ଭିଡିଓକୁ ବେଶୀ ଲେନ୍ଦି କରିବିନି, କାରଣ ଏଇଟା ହେଉଛି ଅନଲାଇନ୍ କ୍ଲାସ, ତେଣୁ ଏଇ କ୍ଲାସ ଭିଡିଓକୁ ଜମା ଲେନ୍ଦି କରେନି। ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଟିପ୍ସ ଆଉ ଟ୍ରିକ୍ସ କହିବି ସେତିକିବେଳେ ମୁଁ ଲେନ୍ଦି କରିକି ତୁମକୁ ବୁଝାଇବି। ତ ଦେଖ, ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଗୋଟେ ସମାଧାନ କରିବି, ଗୋଟେ ଇକ୍ୱେସନକୁ ସମାଧାନ କରିବି, ତ ମୋ ଆଗରେ ଇକ୍ୱେସନ କ'ଣ ଆସିବା ଦରକାର, ଇକ୍ୱେସନ କ'ଣ ଅଛି, ସେ ଇକ୍ୱେସନଟା ହିଁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ମୋ ପାଇଁ। ତ ପ୍ରଥମେ କ'ଣ କରୁଛି, ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଆଜି କରିବି ବ୍ରଜ ଗୁଣନ, ବ୍ରଜ ଗୁଣନ। ତ କାଲି ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଅପସାରଣ ଆଉ ପ୍ରତିକଳ୍ପନ କରାଇଥିଲି, ତ ସେତିକିବେଳେ ତୁମମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲି ଆଉ ଗୋଟିଏ ମେଥଡ ବାକି ଅଛି ଯେଉଁଟା ହେଉଛି ବ୍ରଜ ଗୁଣନ। ତ ବ୍ରଜ ଗୁଣନରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ତିଆରି କରୁଛି। ତ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟି କ'ଣ ଅଛି, ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟି ମୁଁ ଯେଉଁ ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସିଲେକ୍ଟେଡ଼ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରଖିଦେଲି, ସେଇ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ହିଁ ଆମେ ପ୍ରୁଭ କରିବା, ସେଇ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ହିଁ ଆମେ ଆନାଲିସିସ୍ କରିବା, ଯାହାଫଳରେ ତୁମେ ଜାଣିପାରିବ। ତ ଦେଖ, କାଲି ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ବ୍ରଜ ଗୁଣନ ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ କରାଇଥିଲି, ତ ବ୍ରଜ ଗୁଣନ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହେଉଛି ଏବଂ ତୁମମାନଙ୍କ ପରୀକ୍ଷା ଦର୍ପଣ ବହି ବାହାର କରିବା ବୁଝିପାରିବ, 2x - y - 5 = 0, x + 3y - 9 = 0। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ 2 ଇକ୍ୱେସନ ମୋ ପାଖକୁ ଆସିଗଲା। ତ ଯୋଉ 2 ଇକ୍ୱେସନ ମୋ ପାଖକୁ ଆସିଲା, ତ ସେଇ 2 ଇକ୍ୱେସନକୁ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସଲ୍ଭ କରିବି। ତ ଏଇ ଇକ୍ୱେସନ ମୋ ପାଖକୁ ଆସିଲା ଇକ୍ୱେସନ 1 ଆଉ ଇକ୍ୱେସନ 2, କୋଉ ମେଥଡ଼ରେ ସଲ୍ଭ କରିବି, ମେଥଡ ନାଁ ହେଉଛି ବ୍ରଜ ଗୁଣନ, କ୍ରସ୍ ମଲ୍ଟିପ୍ଲିକେସନ ମେଥଡ, ଅର୍ଥାତ୍ ବ୍ରଜ ଗୁଣନ ମେଥଡ। ତ ଏଇ ବ୍ରଜ ଗୁଣନ ମେଥଡ଼ଟି କ'ଣ ଅଛି ଜାଣିବା ପୂର୍ବରୁ, ବ୍ରଜ ଗୁଣନ ପାଇଁ ଗୋଟେ ସୂତ୍ର ଥାଏ, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ପିଲା ଅଛନ୍ତି ଯାହାର ସୂତ୍ର ମନେ ନଥାଏ, ମନେ ରଖିବା ବି ଦରକାର ନାହିଁ। ଆଜ୍ଞା, ହଁ, ମୁଁ ନିର୍ମଳ ସାର୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଛି ମନେ ରଖିବା ବି ଦରକାର ନାହିଁ। କହିବେ ସାର୍ ଆପଣ ତ ପାଠ ପଢ଼ୁଛନ୍ତି ପୁଣି କହୁଛନ୍ତି ସୂତ୍ର ମନେ ରଖିବେ, ନା, ସୂତ୍ରକୁ ଆମେ ବାହାର କରିବା, କେମିତି ବାହାର କରିବା ମୁଁ କହିଦେଉଛି। ତ ଯେତେବେଳେ 2 ଇକ୍ୱେସନ ମୋ ପାଖକୁ ଆସିଲା, ମୁଁ A1, A2, B1, B2, C1, C2 ମୁଁ ବାହାର କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ବାହାର କରିବା ବହୁତ ଇଜି, ଦେଖ, ତ ସବୁବେଳେ ମୁଁ କହିଥିଲି ଅପସାରଣ ପ୍ରତିକଳ୍ପନ ବଜ୍ରଗୁଣନ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ମେଥଡ ଆସେ, ଯେଉଁଟାକି ହେଉଛି AX + BY + C = 0। ଏହି ଫର୍ମାଟରେ ଆମର ଲେଖିବାର ଅଛି, କୋଉ ଫର୍ମାଟରେ ଲେଖିବାର ଅଛି, AX + BY + C = 0। ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଇକ୍ୱେସନଟି ଏଠିକି ଆମକୁ ଆସିଗଲା, ତାପରେ ଏଇଟା ହେଉଛି A, B, C, ଯେହେତୁ 2 ଅଛି, ମୁଁ ଏଇଟାକୁ A1 ନେଉଛି, ଏଇଟାକୁ A2 ରେ ନେଉଛି, ଅର୍ଥାତ୍ A1, B1, C1, A2, B2, C2, ବାସ୍ ସରିଲା, A1, B1, C1, A2, B2, C2, ବୁଝିପାରିଲ ନା ବୁଝିପାରିଲନି, ଅଲ୍ ସାର୍ କ୍ଲିୟର, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ, ତ ଏଠି ମୋର A1 କେତେ, 2, B1 କେତେ, -1, y -y ଅଛି, ଅର୍ଥାତ୍ -1, ଆଉ ସି ହେଉଛି କେତେ, -5, ସି ହେଉଛି କେତେ ହବ, -5, ସି କେତେ, -5, ସି ତୁମେ ଲେଖିପାରିବନି, C1 ଲେଖିବ, କ'ଣ ଲେଖିବ, C1, ଯେହେତୁ A1, B1, C1। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା A2 ହେଉଛି କେତେ, 1, B2 ହେଉଛି 3 ଏବଂ C2 ହେଉଛି କେତେ, -9। ଏବେ କ୍ଲିଅର ନା କ୍ଲିଅର ନୁହଁ, ସମସ୍ତେ କ୍ଲିଅର, କେମିତି A1, B1, C1 ଲେଖାଯିବ, କେମିତି A2, B2, C1।
सेटु लेखा दिबो समस्त प्रकार लेखियो हेले त जते मैं सूत्र कथा कहबे तुमन को त सूत्र पाई तुमे एटा भलो खबर देखो मु को लेखि सूत्र x y एटा हमर सूत्र x y देख बर्तन मु एटा बर्तन मु दे दे मु जदि ए ठीक जाय कि किछि नाही से क्वेश्चन में बुझि पाला त बर्तन को कहले कोण को कोण गुणी b1 को c2 सहित माइनस b2 को c1 सहित गुणी एटा पूर्ण एटा बुझि पाला कलर कलर चक यूज कर छी तुमन पाई देख कोन बर्तन कली b1 को c1 सहित b2 को c2 सहित गुणन पा बुझि पाले तमे पर कि b1 into c2 माइनस b2 into c1 एबे बुझि पाइलो मु कोन कली b1 into c2 माइनस b2 into c1 x विरुद्ध बुझि पाइलो ताप इजी कर देलो y विरुद्ध तो बर्तन आम कौन करते फास्ट रिमुव कर लुचे टोटाल फास्ट मुझे हाथ दे रखीदे यहाँ गुणदेवी कौन कर मझी के आसमी मझी पोर्सन टोटाल मोर ना केवल अच्छी ए वन सी वन ए टू सी टू ये अभाव कि मझी पोर्सन टा मोर ना केवल अच्छी ए वन सी टू ए टू सी ए अच्छी तो मुझे ना देखी ए आरंभ करते कौन आरंभ कर प्रथम को आरंभ कर एक सैड रू लेफ्ट साइड में आरंभ करते हैं ना दे b1 c2 minus b2 c1 लेफ्ट साइड में तापर ए डे कितना आरंभ करेगा a2 आरंभ करेगा और तब c1 a2 minus c2 a1 c1 a2 minus c2 a1 बुझी पाल लो इजी कर तो ना ये बोलता है इजी कर ड्रेस चली जी इजी कर टू वन विभक्त को तो बोलता है एक ना कोई विभक्त करते फर्स्ट एक ना कोई विभक्त करे x y लेते हैं तापर एक ना कोई विभक्त करे y y लेते हैं मतलब एक ना कोई विभक्त करी मैं कोड़ा हूँ c1 c2 को रिमूव कर दबा तो मोर को केता आसला a1 a2 b1 b2 आसला भलो भाबर बुझे चेष्टा करो भलो भाबर बुझे चेष्टा करो कारण एई टाइम मार आउ किछि दरकार नै एई उता रखिलो बस तापर वैल्यू पुट करबा बुझि पारछ बहुत इजी निर्मल क्रिएशन तुम पूरा संक्षिप्त आकार करौ छी आ ए ब्रज गुणन तुम जदि पढि देलो ताहाले तुम मानकर 10 मार्क हेगला कारण काली प्रतिकल्पन अपसारण पढि देली आजि ब्रज गुणन अर्थात 10 मार्क पूरा क्लियर आउ जो पांच मार्क प्रथम रु कहि दिली सेटा होची प्रति कोन पूर्ण वर्ग रे समाधान करो कोन द्विघात समीकरण रो पूर्ण वर्ग रे समाधान करो सेटा हम तुमको कहि देबी अर्थात आज दुईटी क्लास रे तुमर 15 मार्क हेगला बाकी दुई तीनटी क्लास रे तुमर 30 मार्क कंप्लीट हेगला तो मैथ्स कसरला परे हमें साइंस हिस्ट्री इंग्लिश एमएल सब क्लियर करबा तो अप्रोक्सीमेटली 15 रु 20 टा क्लास भितरे तुमर टोटल उपरे डाउट क्लियर हेबो सब्जेक्टिव रो आउ 10 12 टा क्लास रे तुमर ऑब्जेक्टिव डिस्कशन सरजिवो जहा फल रे 20 25 दिन जो मु स्ट्रेटजी नै छी परीक्षा कले को तुम मन कर आउ किछि भी डाउट नथिबो निर्मल क्रिएशन तुम मन को जो प्रतिज्ञा करतिला कि 90% रखै दबो 90% रु एबव रखियो तुम माने तेणु करके वीडियो को शेयर करो समस्त को जनई दियो कारण विद्या को जत्ते बांटिबा सेते बढ़िबो धन्यवाद तो बर्तन देखो तुम्हार सूत्र पड़े आसला तो 1 / इटा कोन करबी a1 b2 - a2 b1 a1 b2 - a2 b1 सॉरी और खतम तो कोन सॉरी ना देखो एडी तो मु बर्तन कोन करली वैल्यू पुट करबी कोन करबी वैल्यू पुट करबी तो b1 होची -1 गुणन -9 माइनस बी टू सी वन तीन गुणन माइनस पांच यहाँ एक्स इजिकल वाई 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 रखे सी वन ए टू माइनस फाइव गुणन प्लस वन माइनस सी टू ए वन माइनस नाइन गुणन दुई इजिकल टू वन बै ए वन बी टू दुई गुणन तीन माइनस ए टू बी वन ए वन बी टू माइनस ए टू बी वन ए के गुणन माइनस वन वेरी गुड वर्तमान सरीगला ऑल सेट क्लियर तो वर्तमान को कौन कली एक्स वाई तो कली कुछ ही ए जेटी का समस्त ए डी का सब माइनस वन रे माइनस नाइन गुण ले बोल रहा सब कौन प्लस नाइन माइनस गली तब रे तीन रे माइनस पांच गुण ले माइनस पंद्रह इजिकल टू वाई विभक्त को कितने अस्सी माइनस पांच रे वन गुण ले माइनस पांच रे माइनस नौ कितने आसु जी माइनस नौ रे दुई गुण ले माइनस अठर इजिकल टू वन विभक्त को मु ब्रज गुण रे काटि दउ छी माइनस वन बाय कितना अछि दुई तीन
15 ना कते 24 1 by 18 minus 5 ला 13 1 by 7 बुझी पाछो ना बुझी पाछो तो देखो ता पर कोन करबी ए किने थिंग लछि तो माने एटा को क्लियर कर कोन लिखिबी x by 24 is equal to 1 by 7 आउ रे कोन आसीबो सॉरी बेटा y 1 by 7 के कसो तो बोथा कोन लिखि y by 13 is equal to 1 by 7 दीटा पावर हेला तमे जानि छ a is equal to b is equal to c रे a is equal to c रे किबो b is equal to c रे किबो लिखो ना नै तो सेम वाले फॉर्मेट में हम लेकिन x by 24 is equal to 1 by 7 अर्थात 7x is equal to 24 x is equal to 24 विभक्त को 17 सॉरी 24 is equal to 7 हम 17 कर देली तो बर्तन कौन है इसका 7y is equal to 13 y is equal to 13 विभक्त को 7 भलो भावरे देखो अपने समझते भलो भावरे देखो भलो भावरे देखो तुम्हें समझते भलो भावरे देखो जहाँ पढ़े तो मैंने जानी पाई वो तो देखो x is equal to 24 by 7 and y is equal to 13 विभक्त को 7 एटा होची तुमनर ब्रजगुणन मेथड तो मु भाव छी ब्रजगुणन समस्त कर क्लियर अछि आ जो के हम बुझी पाबो वीडियो को आउथर के देखि दियो भलो भाबे बुझी पारबो कारण हम वीडियो के से लेदी करबिनी तुमनर क्लास इंपोर्टेंट आ तुमनर एजुकेशन मोपे इंपोर्टेंट तो ता पर पर हम तुमन पूर्ण वर्ग को समाधान कर करबि जेडा बहुत छोटटी तो आराम से हेगु तुमनर इजी क्वेश्चन पूर्ण वर्गरे समाधान करो बहुत इजी क्वेश्चन परीक्षा 100% पडिनो आ सिलेक्ट क्वेश्चन ही क्लास करू छी कोनो से पिला वीडियो को देख कर करनी वीडियो को पॉज करनी वीडियो को स्किप करनी बुझी पाछो तो जतले मु पूर्ण वर्गर कथा कहबी
स्क्वायर जोग करबी त हमने डी स्क्वायर को जोग करबी त 16x स्क्वायर माइनस 104x प्लस 13 रो होल स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस 160 प्लस 169 13 रो स्क्वायर केते 169 त वर्तमान एई फॉर्मेट को मु a प्लस b रो होल स्क्वायर किबा a माइनस b रो होल स्क्वायर आकार रे लिखिया चाहिबी त जतने मु a cos b रो होल स्क्वायर किबा a माइनस b रो होल स्क्वायर आकार रे लिखिबी त मु केमिति लिखिबी त एटा होची 4x स्क्वायर एटा होची माइनस 104x एटा होची 13 रो होल स्क्वायर त वर्तमान एई फॉर्मेट रे मते लिखिया पडिबो किंतु मु 16x स्क्वायर लिखिबी त आकते मु a स्क्वायर लिखिबी त 16 होची कहार वर्ग x रो सिने वर्ग होची x स्क्वायर त 16 होची कहार वर्ग 4 64 8 स्टाइल होची 64 8 दुने सिना 16 8 वर्ग 16 4 रो वर्ग होची 16 अर्थात 4x रो होल स्क्वायर माइनस ए 104 को लेके पतरे ए बनी वाला मु बी जानि छी त 2 अभी पटे लेके जाउ त देखिला 2 4 8 8 13 कते 104 8 13 मिले कते 104 तो अपन रही जाउ छी त 2 गुणन ए होची कते 4x गुणन 13 2ab ए फॉर्मेट रे लेखी प्लस 13 रो होल स्क्वायर इज इक्वल टू 69 सॉरी 69 नेगेटिव भूल गेला 39 केते गेला 39 160 सॉरी 9 ओ सॉरी सॉरी 9 केते गेला 9 160 माइनस 160 रु 169 केते हबो 9 हबो केते हबो 9 हबो त जतबेले बेति लेखि देली त बर्तन मते कोन मिल गेला एटा होची a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर अर्थात a माइनस b रो होल स्क्वायर कोन आसीबो a माइनस b रो होल स्क्वायर आसीबो कोन आसीबो a माइनस b रो होल स्क्वायर आसीबो a माइनस b रो होल स्क्वायर आसीबो कोन हो 4x माइनस 13 रो होल स्क्वायर इज इक्वल टू 9 एरा आसीला तो 4x इज इक्वल टू सॉरी 4x माइनस 13 इज इक्वल टू रूट 9 इज इक्वल टू 3 तो 4x माइनस 13 इज इक्वल टू 3 4x माइनस 13 इज इक्वल टू 3 4x इज इक्वल टू 3 प्लस 13 इज इक्वल टू 16 4x इज इक्वल टू 16 आउ x इज इक्वल टू 16 विभक्त को 4 इज इक्वल टू 4 तो x रो मूल्य हम कोन मिलला 4 मिलला तमे जानि कि प्लस माइनस 3 भी लेखि पाइ कि दीटा टर्म बाहर कर पाइबो बुझि पाछो तमे कि दीटा टर्म बाहर कर पाइ चाहिले दीटा को टर्म बाहर को दीटा तो मूल बाहर को तो बर्तन प्लस देखो 9 रो रूट हो अर्थात प्लस माइनस 3 यासि अर्थात प्लस 3 रो स्क्वायर करले त 9 मिलबो माइनस 3 रो स्क्वायर करले त 9 मिलबो तरतर कि एटा होची तुमार को प्लस माइनस 3 तो बटन प्लस 3 नै बाहर करले एटा पनि मिलला त तुम माइनस 3 रे बाहर करबी 4x माइनस 13 इक्वल टू माइनस 3 त 4x इक्वल टू माइनस 3 माइनस 13 माइनस 16 सॉरी माइनस 3 प्लस 13 इक्वल टू 10 त 4x इक्वल टू 10 एवं x इक्वल टू 10 विभक्त को 4 एटा मन त होपनि तेनु कर कि मोर कोन से आंसर 4 हैला त एही पर आपन पूर्ण वर्ग रे होची किंतु मु तुमन को टैक्स दे छी एही गणित केते परसेंट ठीक अछि तुमे मन में कमेंट करी कहियो मो नेक्स्ट क्लास को कोन गलती अछि कोन भूल अछि मु तुमन को कहि एटा होची तुम मन को टैक्स खाली वीडियो कर देला हम नै तुमन में टैक्स देबा पड़िबो त एही गणित रे कोठी भूल अछि मते तुम माने कहिबो ता सहित एही गणित को नीचे खाता रे करी कि हम व्हाट्सएप ग्रुप रे सेंड करिबो पूर्ण वर्ग रे प्रकाश करो एटा होची तार इक्वेशन एटा को मते पूर्ण वर्ग रे समीकरण करी बा पूर्ण वर्ग रे समाधान करी कि मते आ उत्तर खाता रे कर देखैबो प्रांजल भाबर देखैबो आ कोटा भूल अछि मते कमेंट करी कहिबो कि सर पूर्ण वर्ग रे एही स्टेप ता आपन भूल करछ नै हम मन पाइ छाडि जोंदि बुझि पारछ एटा होची तुम माने कर टैक्स बुझी पालो तेणु करके निर्मल क्रिएशन यूट्यूब चैनल को समस्त सब्सक्राइब कर शेयर कर लाइक कर कमेंट कर एवं एही क्लास को मते बहुत मात्रा में शेयर कर कारण एही होची क्लास नंबर 2 आ एही क्लास रे आपन मन को जो पाठ पढा गला नेक्स्ट क्लास को तू मन को मैथ रो जो 2a बी गला 15 मार्क गला आ 15 मार्क क्लास करबी तार पर मैं तू मन को साइंस इंग्लिश हिस्ट्री ज्योग्राफी एवं एमआई रो क्लास मध्ये करबी आशा करछी वीडियो को आपन मन बहुत मात्रा में भलो पाए शेयर करबे आ जदी वीडियो भल लागुची निश्चय शेयर करो तो व्हाट्सएप पर स्टेटस रे दियो धन्यवाद।